ए यू कौन खांसी है रे तोर है कि हिया सुट के ताले हुआ गायब होई गए रे। जब तक कस्टमर नहीं आवत है ना अच्छा तब तक तू हाँ बनाई दियो, ठीक है और हम बनाई दी तुम्हार। समझ गया। ठीक ठीक, हाँ। खराब ना करे वहाँ। अरे खराब कैसे होई यार। अब रह दो, अब दो एक दूसरे को बनाओ बंद करो, कस्टमर आए तुम जादू उनके वाला काटो। आओ भैया आओ बैठो। अरे बैठो यार, कहाँ सेट करावे के है? फ्यूचर। अरे यार कहा मतलब है यार, कहाँ बनवाई हो? प्रधान कॉलोनी दिन है, घर बनवा बैठा है। अरे यार तो यहाँ का रोमा नोचे आए हो तुम? यहाँ रोमा नोचे आए हो यार दुकान पे यहाँ पर? अरे दाढ़ी बनाओ यार। अरे तो इनमें कहो दाढ़ी बनावे की है। बात तो सही है। का बनवाई हो फ्यूचर सेट? फर्जी वाली बात तुम बतावत हो। ऐसे ऐसे कस्टमर अगर आए जाए 10 ठौरे तो हम कर तो साला वैसे दिन बीत जाई है। अच्छा हमको सिखा रिया है। अभी बदत है भाई, अभी बदत है। मैं नहीं बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। का लगाई दियो, बड़ा महकत है। अरे यार हमारे दुकान की स्पेशलिटी है भैया यू। अच्छा हमको सिखा रिया है। ए यू कौन खांसी है रे तोर है कि हिया सुट के ताले हुआ गायब होई गए रे। अरे खांसबे तो कर रहे हैं ना, का करे हम? अरे खांसे ना हो, खांसी के चक्कर में कहूं हम ये मां को मुड़कला का आई गयो तब तो तुम हमरे तो लेने देने पड़ जाती। अरे आओ आओ यार, अब शाम से बैठे रहो यार, काट लेते हो यार। तुम्हें ना हो 3-4 ठो तो उधरों बैठे हैं, अभी तक कोई नहीं रहा, तब नहीं आ पाए रहो। भैया न डाहो यार, न डाहो यार, बना लेते हो यार तुम। ये से उठ के हुआ से उठ के हुआ, ये से उठ के हुआ। अरे यार कौन लोग तेरे मिस्टर इंडिया के घड़ी हुई क्यों बांध दिया हो? कहा तो तुरंत गायब हो जाते हो यार। बनाओ दाढ़ी बनाओ। अरे यार बना लेते हो भैया यार। अरे खांसी तो आओ, तुम का करी? खांसी अरे तो खांसी मतलब में खांसी आओ, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों आप लोग भी हमारी वीडियो को देखकर ढेर सारा इनाम जीत सकते हैं और हमारी वीडियो में आने का मौका भी मिल सकता है। और करना क्या है आपको, हमारे YouTube चैनल पे जाइए, JS फिल्म हाउस के नाम से हमारा चैनल है, वहाँ पे जाइए, एक छोटा सा कमेंट करिए और हमारे वीडियो में एक छोटा सा बारकोड कहीं लगा हुआ है, आप हमारी वीडियो को वीडियो चला के देखिए, उसमें आप बारकोड जहाँ पे उसका स्क्रीनशॉट करिए और उस स्क्रीनशॉट को हमारे नंबर पे व्हाट्सएप करिए। और हमारा नंबर है 7388286683। अगर ये वीडियो हमारा अगर YouTube पे देख रहे हैं तो उसी का स्क्रीनशॉट लेके हमारे नंबर पे भेजिए। अगर अदरवाइज अगर कहीं और देख रहे हैं तो वहाँ पे आप हमारे चैनल पे जाइए, YouTube पे आपको नाम पता ही है, JS फिल्म हाउस के नाम से चैनल है, तो आप जाइए वीडियो देखिए और वीडियो में कहीं एक छोटा सा एक बारकोड लगा, उसका स्क्रीनशॉट करके हमारे व्हाट्सएप करिए, आपका इनाम उसी नंबर पे, यानी आप वहाँ पे नंबर बताइएगा, वहाँ पे आप नंबर बहुत ढेर सारा इनाम जीत एक बार सकते फिर हैं। बोले दे रहे हैं 7388286683। नहीं तुम गायब हो जाते हिया से उनके नियम नचनिया मेरे नाचत हो, सिर्फ हिया से हुआ सही है। चलो बनाओ दाढ़ी। अरे यार कंट्रोल। अरे यार हमार सीट है, हमार सीट है भैया यार, तुम क्या करो तो यार, साल से बैठो यार। ए भैया साल से बैठ जा रे, बैठ जा बैठ जा अरे यार ए भैया आराम से बैठ जाओ यार। हाँ भैया आप बनाए तो दाढ़ी। तो साथ से बैठे रहो, तो है तनी जल्दी देर बैठे रहो। इसकी गारंटी मैं नहीं दे सकता। शाम से बैठ जा रहे, इधर इधर बैठ जा भैया यार, तनी बनाई ले दे। तुम काहे हमका डाहे हैं, ना बनवावे को सीधे चीज चले जाओ। भैया दाढ़ी बनाओ। बनावे के दाढ़ी? अरे तो दाढ़ी बनाओ, साल से बैठ गया, तनी खांसी अगर ना खसी हो तो हम मरी ना चाहिए, तनी देर ना खासो न खसबाए। यही मैं कहूँ लगाई तो कहूँ बिलेट चिलेट भाई इधर उधर कहूँ लाग जाए और बच्ची तुरंत कंप्लेन करवा दो, हमका तो लगवा दो बता दे भैया। न खसबाए, दाढ़ी बना दो भैया जल्दी, देर होता है। तुम न बनाइयो, हम बनाए लिए थे। तुम तो इधर उधर भागत हो। अरे खराब है, भागत हो तो भागत है, हम नहीं भागे थे, तो भगावत है, हम भागी थे। नीचे वाला बनाए थे, अब हम चले जल्दी। दाढ़ी ना
जल्दी बनाए दो भैया। खांसा न देव, खांसा न देव तुमका खांसा न तुम बनी दाढ़ी, बनी दाढ़ी, दाढ़ी तो बन के रही है। वाह, जा बन गई तोर दाढ़ी। बन गए, हरामियों से हरामी बना करी हो तुम्हें। बन गए भैया। बन गए, खोल दो भैया का। इधर आओ। अरे डाह ली हो, दोबारा हमरे दुकान पर अगर दिखाई पड़ गयो तो ठीक ना हुई, पहले बताए दी थे। हाँ पैसा लाओ, पैसा लाओ, पैसा। कई रुपया भाई? 40। 40। ले गायब, गबक। अरे यार कहाँ गबा रे, दोबारा अगर आएगी तो ठीक ना होई। हाँ आ जाओ साले, आ जाओ। हाँ हम यहाँ बैठे हैं ना, आ जाओ। तुम जो ले हो तो मैं निपट लो। अजय तुम मुझे इसी माधव मिला तो जाके गिरियो हम तही कहूँ। अभी तुम जानते ना आए हो हमका। ए भैया, हाँ ए भैया, चलो ए बार काट पे। तो ये आराम से बोल लियो यार। हाँ हाँ बार कटवाई तो बे, जो जो समझ में आवे तो कर लो, ठीक है। वो हम लेकर अबे कहाँ बे नट्टी काहे का सकता है? अरे यार नट्टी का तो बांधा तो बाबा के वाला बाहर तुम्हारे इतना भर जाइए यार। हेलो, अरे वो सारे बीच खोपड़ा है सारू। ए भैया, ए हाँ सुन बे, डराइट ना है तो का बे, जहाँ मर्जी हो तहाँ मिल ले। डराइट ना है तो का टूटिया साले नहीं जाओ, हमसे वहाँ निपट गए। जाओ बतवा, पहले बतवाए बाहर कटाओ जाए क्या, जाओ। मूड खराब है, शीशे लड़ा मारा। अरे तो बढ़िया कटवा लो यार, तुम बतकही का दो फोन में हो को बतकही हमको बताओ तो। हाँ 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 चलो काटो। अरे वो अरे यार झगड़ा होगा यार, तुम संगत में आया, तुम काटो। हाँ तो हम कही थे, हम तुम काहे गए हमारी जमीन में है, काहे तुम अपन टराली निकाल ली हो? हमसे पूछे चाहिए ना तुमका हमसे पूछे चाहिए ट्राली निकाले। मतलब तुम दबंगाई करियो, बगैर पूछे चढ़ा दी हो। अरे यार हम जौन लात मारी अब फिर, अब तुमका एक किनारे का ही देखे रहे इधर, तुम अभी जानते ना ही हो। हाँ हाँ अरे कुछ खरीद ना है, फुहारा मारा था, कुछ खरीद ना है। तो मुझे ऐसे करो। चलो ठीक है, कह लियो, कोई बात नहीं, अपने मन के कह लियो। हमारो जब टाइम मिली हमहू कह लेबे, हम ट्रक चढ़ाई देबे। तुम आजू चढ़ा दियो तो हम ट्रक चढ़ाई लेबे। हमका अबे यार तुम का कहले है बे हमार, का कहले बता। हाँ तो हमारा जब टाइम आई ना तो ट्रक चढ़ेबे, ट्रक। तुम अभी हमका जानते तो हो नहीं, हमरे बारे में जाके पूछ लियो। हाँ चौराहा जो मछली दुकान लागा था हमें लगवाई था। हाँ हाँ गाड़ी दे, गाड़ी तुम अगर गाड़ी हमका दिहोगे तो तुम मुझे ऐसी तैसी हमको गाड़ी देख जानी था, हम हर मेर के दौलत जानी था। हाँ हाँ चलो, हाँ तो ठीक है, सुनो पहले हमारा बात सुनो, पहले प्यार से सुन लो भैया। अगर जो लफड़े अगर करेगा तो लफड़े कह लियो। हाँ हर मेल के हम तैयार है, हर मेल के जहाज में तैयार कर लो। हाँ तुम्हारे यहाँ लाठी है तो का हमारे यहाँ लाठी ना है का? हमारे यहाँ लाठी ना है। हाँ तुम कैसे कह दी हो कि लाठी ना है हो? कैसे कह दी हो? लाठी सुनो, जय भाई है तय लाठी है, समझ लो। हाँ तुम निपट जाओ। आओ सुनो, एक काम करो ना, तो तुम चले आओ यहाँ। हाँ इधर यहाँ बैठे ना, लिखे बैठे ना, वो आ जाओ। हाँ तुम, हाँ निपट निपट। ए भैया जल्दी निपट बोले, निपट जल्दी आके। अरे यार इधर कटवा लो यार। ए भैया, ए कहाँ है? अरे दरिया बनवा लो यार, काहे हमका इधर तो उधर बहावा तो उधर से उधर बहावा तो यार। अरे भैया झगड़ा होगा साला, मान तो ना साला, जमीन में ट्राली निकाल ली और कहा रहा है कि धस जे जमीन डालो तो माने नहीं। कम से कम दाढ़ी तो बनवा लो यार, कहाँ 3000 हम मतलब रोके तो क्या काम है?
बना गए दाढ़ी तो कर रखे हन। अरे तू वहां तो बताई था यार, बैठा इधर। दाढ़ी न बनेगी तो फिर समझ लियो, फिर पूरा गुस्सा उनके तुम्हारे ऊपर उतारा कुछ अत्ता जाने रहे हो। लकड़ बग्घा साले उका कहाँ है? हम कहते कुछ ना है बिलाएगा, कुछ ना है धसगा, हमसे उससे मतलब ना है। निकारियो का है काहे निकारियो बताओ, काहे निकारियो? आ पहले पहले तो आ बे निपट ली तो से तो हमका कमजोर समझे का? तो हाँ तुम कहा चले गए रहा उधर तक यार। तुम दाढ़ी सेट करो, तुम तो बिल्कुल और मूड खराब के फोनवा काट दी। लागत है पूरा गुस्सा तुमने ऊपर उतार दी। हम फोन काट के बनाई थे। हाँ हाँ कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अरे हाँ अब आ गयो लाइन पर, देखो अब आ के लाइन पर आ गयो। हम कहित रहा कि तुम लाइन पर रहियो भैया, लाइन पर रहियो न तो जौन हम आदमियान पकड़ मिरो दिया बे ऐसे पकड़ के ऐसे तुम्हारा जौन हालत हुई है कि तुम अभी हमका जानत ना आयो। अभी हमका जानत ना आयो बे। हाँ तुम अबे यार तुम दाढ़ी सेट करो यार, तुम तो बिल्कुल है तुम अभी हमका जानत ना आयो अभी। हाँ बता बे बता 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 कि धरी एक किल्ला बे बता। चलो पहले प्यार से बात करते एक चक्कर, उसके बाद में साला गरियावत है, गरियावत है साला हमका है गरियाई है। अरे तुम्हार हम धरता खाए हैं, तुम्हार धरता खाए हैं बे, कोई कर्जा खाए हैं कि धरता हम तो हम जो इका कहा करते बे कसत कहा है। अरे खोल लेता है भैया यार, कब लो भैया तुम यार बन का भैया तुम्हारे समझ लो। फिर पैसा दे दे तो पैसा जाओ। साले तुमका अब्बे मारत साले में रुके रहो, बंदूक निकाली रुके रहो भैया। अरे लाइन बोल जाओ, अरे तुम जाओ भैया, तुम जाओ जाओ भैया। यार तुम्हारा ना आया साले को पता नहीं कि कहीं मुंह देख के आज उठे रात जाओ ना बस सौर साल को लोग खासत है, को लोग पादत है, को लोग चीखत है, को लोग साला गुस्सा ही लावत है। बंद कर दुकान, ए लोग बंद कर दुकान, आज ना हो सब सतर हो।